हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अनुपमास किचन में। आज मैं आपके सामने आटे के हलवे की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो आइए देखते हैं। अब हम गैस की फ्लेम को ऑन कर देते हैं और कढ़ाई को गरम कर लेंगे। कढ़ाई को गरम करने के बाद 1 चम्मच क्वांटिटी में घी डालेंगे और ड्राई फ्रूट्स को हल्का ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। अब हमारा ड्राई फ्रूट्स भुन चुका है और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। ड्राई फ्रूट्स निकालने के बाद गैस के फ्लेम को धीमा कर देंगे और 2 चम्मच घी की क्वांटिटी को बढ़ा देंगे। अब घी में आटे को डाल देंगे। 1 कटोरी आटा ले लेंगे और आटे को गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। हल्का गैस की क्वांटिटी को बढ़ा देंगे ताकि हमारा हलवा अच्छे से भुन जाए। गोल्डन ब्राउन होने के बाद आटे को एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब वापस कढ़ाई को धुल के मैंने चढ़ा दिया है गैस पर और 1 गिलास पानी ले लेंगे। हलवे के लिए चाशनी तैयार करेंगे। जितना मीठा खाना हो उतनी क्वांटिटी में चीनी को ले लेंगे और चाशनी तैयार कर लेंगे। चाशनी को अच्छे से चलाते रहेंगे। चाशनी को इतनी देर तक चलाएंगे कि हमारी चीनी चाशनी में घुल जाए। हमारी चाशनी अब घुल चुकी है। पहले से मैंने केसर को थोड़े से पानी में भिगा के रखा था, वो चाशनी में डाल देंगे और चाशनी को फिर से अच्छे से चलाएंगे। चाशनी में हमारा केसर अच्छे से घुल जाएगा। भुने हुए आटे को हम चाशनी में डाल देंगे और उसे बराबर चलाते रहना है ताकि अच्छे से चाशनी में हमारा आटा मिक्स हो जाए। बराबर चाशनी में आटे को
चलाते रहना है ताकि हलवा हमारा स्मूथली बन के तैयार हो। चलाते रहने में हमारा हलवा देखिए दोस्तों रेडिश हो गया है और अब तैयार भी हो चुका है। हलवा तैयार होने के बाद ड्राई फ्रूट्स मैंने पहले से मैश करके रखा था, वो डाल दिया है और फिर हलवे को मिक्स करते रहना है। दोस्तों हमारा हलवा बनके तैयार है। अब हमें ऊपर से घी की क्वांटिटी को और बढ़ा देना है ताकि हमारा हलवा स्मूथली तैयार हो और खाने में टेस्ट भी आता है। दोस्तों हमारा हलवा बनके तैयार है। अब आती है हलवे को सर्व करने की बारी। एक बाउल में हलवे को निकाल लेते हैं। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।